इसका डब्बा निकालो, निकल रहा है। चेयर आराम से। ओह वाह, सीधा पकड़, सीधा ये तो जो छोटा सा है यार। यूं। हाँ सही है, ट्रैवलिंग के लिए ठीक है ना, जैसे हम घूमते रहेंगे ना। खोलो खोलो खोलो, खोल के दिखाओ, स्क्रीन देखो कितनी पतली है, खोलो। यहीं से खुलेगा। हाँ हाँ अरे खुलेगा। बड़े में रख के बोलो ना। ये है हमारा सौरव जोशी ब्लॉग का क्या है ये? क्या है? एप्पल। मैकबुक। सोलह ब्लॉक का एप्पल, ये क्या बोल रहे हैं? सोलह ब्लॉक का एप्पल, वाह। आप जो भी है अरे तो ब्लॉग का ही है वो, और किसका है? तो मम्मी जी कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। पापा जी, बहुत अच्छा। साहिल, एक नंबर। पीयूष, बहुत अच्छा।